ऐसे ऐसे पंडाल बनते हैं ना, आंखें बंदे की चकाचौंध हो जाती है। एक पंडाल पे करोड़ों रुपया का खर्चा होता है, करोड़ों का एक पंडाल, 100 करोड़ के भी पंडाल बनते हैं। दो पिछली दफा हमने एक बार बुर्ज खलीफा बनाया था 350 करोड़। वाकई में यार अगर हम लोग ये बात करते हैं तो वाकई में सनातन धर्म में नारी को बहुत इज्जत दी गई है यार, बहुत ज्यादा। वो कहते हैं ना सभी, वो यार एक लफ्ज होता है, स्वाभिमान होता है शायद। और पूजा करते वक्त और पूजा करने के बाद जो वो करती हैं, एक साउंड जो होता है वो मुझे जो है ना सुनने का बहुत जो है वो मजा आता है। What an amazing celebration here for Durga Puja at Chitranjan Park. I tasted so many great foods. Saw so many good friends. और भाई अंदर वो फुल सोने के वो आभूषण बनाए, बिल्कुल बनाए गए थे यार। ये श्री भूमि हर साल बनाता है, हर साल, हर और साल सबसे महंगा प्रोजेक्ट इनका होता है। ही होता है। गर्दन उड़ाने का भी जिक्र है, आपको पता है सर तन से जुदा? हाँ जी सर तन से जुदा, कोई शक नहीं है। तो होना भी चाहिए कि नहीं होना चाहिए? We are in Calcutta. This one is Mad Yoga. Yeah. Okay. And that's the representation of lion. Okay, I see. That's what I told you, Mahishashur, right? That's what this she is fought, the evil. Yeah, that's the evil guy. पाकिस्तान में भी कोई ऐसी जो यूनिवर्सिटीज में दिवाली और ये वाले त्यौहार मनाए जा रहे हैं, मेरे सामने तो स्टूडेंट्स को इजाजत नहीं होनी चाहिए। क्या वजह, आप इन त्योहारों के इतने अगेंस्ट क्यों हैं? मुसलमान तो ना करें ना, मुसलमान की एक अपनी अलहदा पहचान है, तहजीब है, सकाफत है। हिंदुओं में अपने आप को तो ना गुम करें, इसलिए तो नहीं हमने पाकिस्तान हासिल किया था कि हम वैसी ही हरकतें करें। And does she always have five arms on either side? So 10 arms shows 10 different, what should I say, those are what, weapons, which okay. were given to her by different gods. Oh. She was made out of powers of God, right? बुरी हुकूमत है, उन्होंने हिंदू बरादरी पर जोर डाला है कि दुर्गा पूजा के दरमियान अगर अजान होती है या नमाज होती है तो दुर्गा पूजा को रोक दिया जाए। हर फेस्टिवल को सेलिब्रेट करने का अपना ही, मैं कहूँगी कि एक अंदाज जो हमें देखने को मिलता है ना इंडिया में, वो बहुत खूबसूरत लगता है। Okay. This is Salt Lake EC block most probably. Okay. Oh, look, there's that. Please correct me if anybody, you see Salt I'm Lake. Wrong. Do I need to take my shoes off to go inside? No, no, you don't. Oh, no. I don't have to. We are very chill here. Okay, okay. Sorry, everyone's getting photos. And then this thing in the middle, very this beautiful decoration. This flower represents Durga Puja. It's called Shuli Phool. Shuli Phool? Yes. Okay, so there's lots of, there's the cool thing about this festival is that it's all celebrating the feminine energy. Yeah? Which is cool. I feel like Ganesh Festival was a little bit sort of masculine. But now we've got, here's the idol. Oh, somebody just said Brett Lee. Philip, nice to meet you. Everyone thinks I look like Brett Lee. You think so? Isn't he a bit shorter than you? I don't know. Maybe. He may be. I think just and the facial features. He's a bit older than you also. He's obviously older than me, yeah. I'm like a young Brett Lee. Yeah. Okay, so there is the... See, that's Ma Durga. Okay. And that's a representation of lion. This one is Ma Durga. Yeah. Okay. And that's the representation of lion. Okay, I see. That's what I told you, Mahishashur, right? That's what this she is fought, the this evil. Yeah, the that's the evil guy. Right to her yeah. is Ma Saraswati. Ma Saraswati. She's the goddess of Saraswati. Saraswati, okay. Right. She's the goddess of education. Oh, education. And knowledge. You're the one giving me the education and knowledge right now. Not that much. Yeah. We've got Ganesh there, then we have, I've forgotten. Okay, that's Lakshmi. Lakshmi. Ganesh, Lakshmi, Durga, his name? Mahishashur. Mahishashur, Lakshmi, Durga, Ganesh, Lakshmi, so Durga. Have the Bengali dialect also, Ganesh. Ganesh. Lokhi. Lokhi. Ma Durga. Ganesh.
दुखी माँ दुर्गा मोहिषासुर सरस्वती आर्तिक कार्तिक Okay, I'm not going to remember any of that. I'll repeat it. Okay, maybe by the time we get to the last pandal, we will. Or maybe by the time it's Doshami. Doshami? The end day, the yeah, resurgent. Yeah. By then you'll So why do you call it Doshami instead of resurgent? Resurgent is giving it off to the water. Yes. So, yaar, ye jo bhi bana hai, main kehta hoon, adbhut yaar, bhai. Seriously. 300 crore. 300 करोड़ का ये चीज बना है जिस तरह हमें इसका कीमत हमारे एक भाई सब्सक्राइबर ने बताई है अगर ऊपर नीचे हो गई हो तो आप कीमत बता सकते हैं शायद इससे भी ज्यादा हो सकता है क्योंकि जिस लेवल यार की ये आईडी कितनी थी यार अंदाजा लगा मेरे ख्याल में मुझे नहीं पता ये अच्छी खासी आईडी कम से कम 200 मीटर के करीब से भी ज्यादा 6000 से ज्यादा सिर्फ शीट्स लगी हैं 6000 से ज्यादा शीट्स लगी हैं और 300 से ज्यादा लाइटें लगी हैं जो हर टाइम और जो दूसरी बारी लाइट है वो तो स्ट्रिप लाइट वो तो छोड़ दो तो अलग लाइटें 300 लगी हैं तो यार इसका लेवल इतना हाई किस्म का होने लगा है यार मतलब इंडिया में यार मतलब कुछ भी पॉसिबल है भाई यार मतलब मतलब ऐसी चीज कभी सोच भी नहीं सकते कि इंडिया में देखे बिल्डिंग होती है ऑफिस वर्क के लिए हमने ऐसा कभी गुमान में भी नहीं आ सकता कि मतलब एक पूजा पाठ की जगह ऐसी हो मतलब मंदिर एक किस्म दर्शन जहाँ पे करने जाए माता का मतलब वो जगह ऐसी हो यार मतलब वो जिस तरह दुर्गा माता के लिए काम है सब कुछ है देखो यार मतलब ये तुमने ये देखा ना कितने होता है कितने किलो सिर्फ 60 किलो तो सिर्फ 70 किलो के करीब कम से कम उनको लगे और उसके बाद देखो जब ये अंदर उसको रखेंगे और फिर जब लोग आएंगे और मतलब पूजा करेंगे उस तरह उस टाइम क्या होगा यार मुझे एक मेरा दोस्त बता रहा था कि इधर बाहुबली तरह की भी इस तरह की एक मूर्ति मतलब बनाई थी उन्होंने मतलब वेडिंग सी बनाई थी और उसमें भी जो इसी तरह रखा गया था गाइस कमेंट सेक्शन में बताइएगा अगर इसी तरह मतलब बहुत कुछ होता है नवरात्रि का त्यौहार तरीके से मनाया जाता है खासकर वेस्ट बंगाल में बहुत ज्यादा कोलकाता और भाई ये मतलब एक बुर्ज खलीफा मतलब इंडिया में बन गया अब कोई बोलेगा बुर्ज खलीफा जाना है अगर वहाँ पे दुबई के पैसे ना हो तो आप कोलकाता जाके मैं वही कह रहा हूँ आज हम भारत के हृदय में गोता लगा रहे हैं जहां भव्य दुर्गा पंडाल ने दुनिया भर के आगंतुकों को मंत्रमुग्ध कर दिया है हमारे पाकिस्तानी दोस्तों के चेहरे पर आश्चर्य की कल्पना कीजिए जब वे पहली बार इस मंत्रमुग्ध कर देने वाले दृश्य में कदम रख रहे हैं जटिल डिजाइन स्पंदित ऊर्जा और समुदाय की भावना बस लुभावनी है जैसे ही वे पंडाल का निरीक्षण करते हैं उनकी प्रतिक्रियाएं आश्चर्य और प्रशंसा का मिश्रण होती हैं रंग बिरंगी सजावट हंसी और संगीत की आवाज और त्योहार की साझा खुशी एक अनोखा अनुभव पैदा करती है जो सीमाओं से परे है भक्ति और कलात्मकता का साक्षी अमिट प्रभाव छोड़ता है यह जुड़ाव का क्षण है जो सांस्कृतिक आदान प्रदान की सुंदरता को प्रदर्शित करता है हमारे साथ बने रहें क्योंकि हम इन वास्तविक प्रतिक्रियाओं को पकड़ते हैं जिससे पता चलता है कि कला और उत्सव विभिन्न पृष्ठभूमि के लोगों को कैसे एकजुट कर सकते हैं देखने के लिए धन्यवाद अधिक अद्भुत सामग्री के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें